दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि ये है HCL का लैपटॉप। इस लैपटॉप में हमें नॉर्मल हार्ड डिस्क से SSD हार्ड डिस्क में कन्वर्ट कराने का है। तो चलो देखते हैं कि कैसे क्या इसका हार्ड डिस्क अपग्रेड किया जाता है। स्टेप बाय स्टेप आप इस वीडियो पे बने रहिए। इसके लिए आपको साथ में रखना क्या है, लैपटॉप ओपनर, स्क्रू ड्राइवर, ये आपका HCL का लैपटॉप है। तो अभी हम इसको खोलते हैं, साथ ही साथ इसके पहले बैटरी निकालते हैं। ये सारे स्क्रू आपको खोल के लेने का एक एक करके। दोस्तों, ये CD रोम रिमूव कर लीजिए। साथ ही साथ हमारा ये जो पैनल खुल गया है, इसको आपको रिमूव कर लेने का है। ये देखिए दोस्तों, इस तरीके से साइड में रखते जाइए। साथ ही अपने को सिर्फ हार्ड डिस्क अपडेट करने का है करके हम हार्ड डिस्क का पैच अभी खोल रहे हैं। ये खोलने के बाद अपना यहाँ पर हार्ड डिस्क आता है। इसको आपको धीरे से ऊपर करने का है। इसके साथ में ये जो केबल लगा हुआ है, ये देखिए दोस्तों, इसको धीरे से निकालिए इस तरीके से। उसके बाद आप एक SSD हार्ड डिस्क लीजिए, जो अभी हमारे पास में सैमसंग का SSD हार्ड डिस्क है। ये अपना नॉर्मल हार्ड डिस्क है। तो चलिए अभी हम इसमें इसको फिट करते हैं। इस तरीके से हार्ड डिस्क फिट हो गया है। इसको अंदर में रख दीजिए। उसके बाद में जो कवर इसके थे वो फिट कर दीजिए। इसी के साथ अगर दोस्तों आपको अगर रैम वगैरह के बारे में अगर जानकारी चाहिए तो इसी पोर्शन पे इनका रैम भी है। ये देखिए दोस्तों, ये रैम है। ये दूसरा रैम है। ओके दोस्तों, दो रैम है। उसके बाद इनको जैसे वैसे इधर प्रॉपरली साफ करके कनेक्ट करके रखिए। तो दोस्तों, बाकी फिटिंग भी कर लीजिए आप पूरा। जिस तरीके से हमने स्टेप बाय स्टेप निकाले थे उसी स्टेप से हमें इनको फिट करके लगा देने का है। CD रोम को अपनी जगह पे फिक्स कर दीजिए। अपना बैटरी लगा लीजिए। तो दोस्तों, इस आसान तरीके से आपने अभी इस लैपटॉप में नॉर्मल हार्ड डिस्क से SSD हार्ड डिस्क में इसमें आपने इंस्टॉल करवा लिया है। अगर इसमें अगर कुछ दिक्कत आता है तो आप हमें YouTube चैनल पे रिप्लाई कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। और आगे के वीडियो के लिए इसमें आपको विंडोज़ वगैरह अगर इंस्टॉल करने का रहा तो उस चीज़ के लिए आपको दूसरा वीडियो आएगा, उसमें आपको देखने को मिलेगा। थैंक यू दोस्तों।
तो देखा दोस्तों आपने कितना आसान है लैपटॉप में हार्ड डिस्क चेंज करना, जिसमें आप नॉर्मल हार्ड डिस्क से SSD हार्ड डिस्क कन्वर्ट करा सकते हो। अगर इसके बारे में अगर आपको कुछ भी अगर डिटेलिंग प्रॉब्लम पर डिस्कस करने का रहा तो आप हमें ज़रूर संपर्क बना सकते हैं।